अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, अगर आप लोग आईफोन यूज़र हैं और आपका आईफोन ब्लैक स्क्रीन पर स्टक हो गया है, या फिर आपका आईफोन एप्पल लोगो पर स्टक हो गया है, या फिर आपका आईफोन किसी वजह से रिकवरी मोड में चला गया है, तो आप लोग उसको बहुत ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो कभी कभार ऐसा हो जाता है कि आपका आईफोन इन कंडीशन में किसी भी कंडीशन में स्टक हो जाता है, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, आप लोग उसको बहुत ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ जो सॉफ्टवेयर शेयर करने जा रहा हूँ उसका नाम है टेनोर शेयर GI बूट। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। उस पर क्लिक करने से आपके पास कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इसके काफ़ी ज़्यादा फीचर्स अवेलेबल हैं। तो इसकी वजह से आप लोग अपने आईफोन को रिकवरी मोड में एंटर या फिर एग्जिट कर सकते हैं। इसके अलावा 150 प्लस iOS प्रॉब्लम इसकी मदद से आप लोग ठीक कर सकते हैं, जैसा कि स्टक ऑन एप्पल लोगो, स्क्रीन वॉन्ट टर्न ऑन, रिकवरी मोड वगैरह वगैरह। इससे आप लोग अपने आईफोन को अपग्रेड, इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप लोग अपने आईफोन को डाउनग्रेड भी कर सकते हैं और ये तमाम iOS वर्जन को सपोर्ट करता है। तो ये सॉफ्टवेयर विंडोज़ और मैक दोनों के लिए अवेलेबल है। फ्री डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके आप लोग इसको अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर लें और इसको इंस्टॉल कर लें। उसके अलावा इस सॉफ्टवेयर की और भी काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स आपको इसकी वेबसाइट पर मिल जाएगी, आप लोग उसको रीड कर लें। तो डाउनलोड करने के बाद आप लोग इसको अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लें और इंस्टॉल करने के बाद आप लोग इसको ओपन करें तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर है iOS सिस्टम रिपेयर। इसकी मदद से आप लोग अपनी iOS की 150 प्लस प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। उसके नीचे है रिकवरी मोड। आप लोग अपने आईफोन को रिकवरी मोड में एंटर या फिर एग्जिट कर सकते हैं। उसके बाद है iOS अपग्रेड या फिर डाउनग्रेड। इसकी मदद से आप लोग अपने आईफोन को अपग्रेड या फिर डाउनग्रेड कर सकते हैं विदाउट जेल ब्रेक के। उसके बाद है रीसेट डिवाइस। तो स्टार्ट के बटन पर क्लिक कर दें तो यहाँ पर आपको तमाम प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं। iOS अपडेट प्रॉब्लम्स, डिवाइस बग्स, स्क्रीन स्टक्स, iOS मोड स्टक, एप्पल ड्राइवर एरर और आईफोन एरर वगैरह। तो ये तमाम प्रॉब्लम्स आप लोग इस सॉफ्टवेयर की मदद से फिक्स कर सकते हैं। तो फिक्स नाउ के बटन पर क्लिक कर दें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आपको दो ऑप्शंस यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, स्टैंडर्ड रिपेयर और डीप रिपेयर। तो स्टैंडर्ड रिपेयर की मदद से आप लोग अपना डाटा लॉस किए बगैर अपने फ़ोन को रिपेयर कर सकते हैं। तो अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम है जो स्टैंडर्ड रिपेयर से ठीक नहीं हो रही तो उसके लिए आपको डीप रिपेयर पर क्लिक करना पड़ेगा, लेकिन इससे आप लोगों की डिवाइस का तमाम डाटा रेस हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोग स्टैंडर्ड रिपेयर के बटन पर क्लिक कर देते हैं। तो अपने आईफोन को USB डाटा केबल की मदद से PC के साथ कनेक्ट कर लें। तो यहाँ पर ये आपको आपका आईफोन का मॉडल शो कर देगा। उसके बाद नीचे आप लोग फर्मवेयर वर्जन चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको फर्मवेयर वर्जन को डाउनलोड करना है। अगर आपके पास डाउनलोड हुआ पड़ा है तो वो भी आप लोग यहाँ से उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड के बटन पर क्लिक कर दें और यहाँ पर थोड़ा सा इंतज़ार करें कि ये फर्मवेयर पैकेज काफ़ी हैवी फाइल होती है और इसको डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है और ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड पर। तो आप लोग देख सकते हैं कि फर्मवेयर पैकेज डाउनलोड हो चुका है। तो उसके बाद स्टार्ट स्टैंडर्ड रिपेयर के बटन पर क्लिक कर दें। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसने ये रिपेयर करना शुरू कर दिया है। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा टाइम ले सकता है। यहाँ पर एस्टिमेटेड टाइम आप लोग नीचे चेक कर सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं स्टैंडर्ड रिपेयर कंप्लीटेड। तो यहाँ पर आपका आईफोन एक बार रीस्टार्ट होगा। तो रीस्टार्ट होने के बाद आप लोग अपना पासकोड एंटर करें और अगर आपकी डिवाइस ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट नहीं हो रही तो आप लोग इसको मैनुअली रीस्टार्ट कर लें। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है। इसका डाउनलोड लिंक आपको वीडियो को नीचे मिल जाएगा, तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। ऐसी और मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।